There's news, there's sense, and there's big news coming in, big news coming in. Big news coming in, big news coming in. Rahul Shivshankar, URF RSS, URF Times Now ka sasta arnab, URF our dear karare chane seller, has exited Times Now. Kya RSS? Itne din se humne nuisance mein tumko feature nahi kiya, iska matlab ye thoda na ki apna job chhod ke chale jao. Haan, mana ki nuisance mein ab Navika Kumar aur Blackboard Sinha zyada feature hote hain, but still, we would have come to you eventually. In your distinguished innings at Times Now, you've given us such amazing masala, yaar. So much hua hai. Kitna kuch kiya hai tumne. Aur kitna sara bacha tha. We'll really miss you. What on earth will Abhinandan do now? Nahi! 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 Say it's not true. Ye nahi ho sakta. Sach bata de Rahul. Who made you do this? Chane chane ke, chun chun ke marunga Rahul, chun chun ke. Just so I have nothing to do on nuisance. Such a revenge, so merciless. So much. हुआ है कितना किया है और क्या बचा है. Big news coming in, big news coming in. I'm not yelling at you, I'm talking about Mr. McAdams. I'm talking about Mr. McAdams. I am Mr. McAdams. Oh. I am Mr. McAdams. Okay, sorry, I got that confused. Kui Kang, captain of the Shangwei Brigade. Huang Mu, first lieutenant, Zhongwei. Your jaw will drop to the floor. Ye to fareb hota hai, sir. Fareb. RSS, please come back soon. We'll miss you. Now, it's not clear why RSS exited Times Now. Or was he made to exit? We don't know that. But according to some accounts, there's been much discussion among the top leadership of the Times Now channel about a change of role for RSS. A News Minute article says that there was confrontation between RSS and Times Now management regarding this new role of his. Sochne wali baat hai. What really was RSS bringing to the table? Navika ki tarah he can't get the whole PMO to attend his personal functions. Wo to hoga nahi. Na khas Modi ji se access tha. Opposition Congress to bhuli jao. Plus, he wasn't even like a TRP magnet anyway. Na theek se nautanki kar pata tha. Bhaiya number one kara de, Mata Vaishno Devi ke darshan karne hai. Na koi news break kar pata tha. Big news coming in, big news coming in. I mean, he wasn't even a very recognizable face on the streets. The only person who probably watched him every night was Anand Ranganathan because he was on a show every night. Kya aap Rahul Shivshankar ko jante ho kaun? No, I don't know. By face जानता हूँगा भैया का, किसी को भी जानता हूँगा, नाम से इतना famous जानता नहीं मैं किसी को. No, I don't have no idea. Rahul Shivshankar, नहीं. No. Only that chief anchor in that channel, like Ravish Kumar and Arnab Goswami and other one. Om Kashyap, Anjanam Kashyap also, that one, chief anchor. ये तो फरेब होता है sir, फरेब. What बकवास team nuisance? ऐसे ही सीपी में घूम घूम के कोई सर्वे थोड़ा ना होता है. बेवफा लुटियंस दिल्ली की जनता, इनको क्या पता. दे डोंट नो अ टारिंग न्यूज पर्सनैलिटी व्हेन दे सी वन. बट वी ऑलवेज रिकग्नाइज योर टैलेंट एट न्यूसेंस आरएसएस. इवन दो टाइम्स नाउ ग्रुप मे फील दैट दे हैव इनफ इन हाउस टैलेंट नाउ टू रिप्लेस यू. नमस्कार, न्यूज की पाठशाला में आप सभी का बहुत स्वागत. मैं हूँ सुशांत सिन्हा. आज हम बात करने जा रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उस कार्यक्रम की जो योगा डे पे लोगों ने यहाँ पर न्यूयॉर्क में देखा है. सॉरी यूएस, सॉरी टू द पीपल ऑफ अमेरिका. ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ न्यूयॉर्क यू हैड टू सफर दिस गाय, वी आर रियली सॉरी. मोदी के यूएस स्टेट विजिट के बहाने सुशांत ने जितनी ग्राउंड रिपोर्टिंग इंडिया में कभी जिंदगी में नहीं करी होगी, सारी यूएस में कर डाली. इट वॉज टोटल सुशांत्स डे आउट. ये गोभी दिख रही है जो बड़ी हिष्ट पुष्ट गोभी है. गोभी नहीं, इसको गोवा कह सकते हैं आप. और हमारे यहाँ ये यमुना के किनारे जो है वो इंजेक्शन लगा लगा के इतनी बड़ी की जाती है. यहाँ नेचुरली हो रही है या यहाँ भी इंजेक्शन लगा है? वो जो एयरपोर्ट पे ट्रॉली मिलती है जिस पर लोग सामान रख कर ले जाते हैं, वहाँ यहाँ पर उसके भी पैसे लेते हैं. $6 एक ट्रॉली का. आप जब यहाँ खड़े होके देखेंगे तो लगेगा कि चश्मा निकल निकल के बाहर आ रहा है. इस तरह से 3D एड चलता है इसमें. और इसी तरह से अगर आप देखेंगे चारों, ये देखिए आ भी गया ये 3D एड वाला जो है, इसमें आप देखिए आपको लगेगा चश्मा निकल के बाहर आ रहा है. ऐसा लग रहा है चश्मा निकल के बाहर आ गया, फिर अंदर चला गया, फिर बंद हो गया.
बाहर निकल रहा है, अंदर जा रहा है चश्मा। 3D एड, वाओ। आगे सुनिए सुशांत की अमेरिका पुराण। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा कैसे इस चकाचौंध से भरी दुनिया में वो रोशनी लाएगा जिसको इसको इंतजार है? सबको इंतजार है, क्योंकि ये चकाचौंध इनकी कैसी खोखली है और भारत कैसे चमक रहा है उसको लेकर भी आज आपको एक रिपोर्ट दिखाने वाला हूँ। दिखाओ भाई, US कैसे खोखला है बताइए जरा। आज हम आपको अमेरिका की महंगाई बताएंगे। सुशांत फाइनली डिड अ ग्राउंड रिपोर्ट ऑन प्राइस राइज, एक्सेप्ट ही डिडंट डू इट इन इंडिया ऑफ कोर्स, ही वेंट ऑल द वे सात समुंदर पार टू द US टू डू इट। ग्रेट, यहाँ सब चीज आपको एक छत के नीचे मिल जाती है, लेकिन यहाँ आप जो बार्गेनिंग करते हैं भारत में ठेले वाले से, भैया से, कि थोड़ा धनिया डाल दो, थोड़ा मिर्च डाल दो, ये सब नहीं होगा। तो आप लोग ये अमेरिका में ये मिस करते हैं कि एकदम फ्री में नहीं मिलता है। बिल्कुल बिल्कुल, बोलने से भी नहीं, इंडिया वाला मिस तो करते होंगे ना, अरे थोड़ा धनिया डालो, थोड़ा मिर्च। अगर आपको सुशांत की विशेष टिप्पणी समझ नहीं आ रही हो तो टाइम्स नाउ नव भारत आल्सो हैड अ वेरी हेल्पफुल ग्राफिक। महंगाई पर मोदी वर्सेस बाइडेन लाइव टेस्ट। वैसे यार, महंगाई की वजह से अब इंडिया में भी सब्जी वाले धनिया फ्री में नहीं दे रहे, एटलीस्ट दैट्स बीन माय एक्सपीरियंस। आजकल फ्री में पानी नहीं मिलता और आपको 160-200 रुपए पर किलो का धनिया चाहिए। क्विप शंकर चौधरी, अ लोकल वेजिटेबल वेंडर इन नोएडा, सेक्टर 34 इन उत्तर प्रदेश। आओ कभी ग्राउंड रिपोर्टिंग इंडिया में भी करने सुशांत जी, आपको सब पता चल जाएगा। यहाँ गोलगप्पा खाने पे वो एक्स्ट्रा गोलगप्पा भी नहीं देते। नहीं, एक्स्ट्रा गोलगप्पा बिल्कुल नहीं देते। व्हाट इज दिस गोलगप्पा जर्नलिज्म यार, क्या आप लोग अमेरिका में बेकार जीवन बर्बाद कर, जब एक्स्ट्रा गोलगप्पा नहीं मिल रहा तो क्या मिल रहा? क्या यार बेकार जीवन, ना धनिया फ्री में मिलता है, ना फ्री में गोलगप्पा मिलता है, बिल्कुल खोखला है अमेरिका। In 2022, 63,000 undocumented Indians reached the US and sought asylum. This figure has more than doubled since 2021. In 10 years, there's been a 100-fold increase in the number of Indians caught trying to enter the US illegally through the Mexico border. But kya yaar, inko pata hi nahi hai wahan free mein golgappa nahi milta hai, aise hi bhage ja rahe hain. Of course, Blackboards now also found a Pakistani angle in US. आप लोग हैं कहाँ से? पाकिस्तान से। आप भी पाकिस्तान से? जी। अच्छा, लेकिन पाकिस्तान में तो और बुरा हाल हो रखा है, मैंने देखा। हम लोग वहाँ पे कवरेज कर रहे थे तो हमने देखा वहाँ तो आटा भी नहीं मिल रहा और आटे की बोरियाँ आ रही है तो लुट जा रही है। I'm really worried about where he's going with this. और जब आप ये देखती हैं कि बगल में इंडिया में चीजें जो है वो सस्ती है, बेहतर है, तब और क्या महसूस होता है? नहीं, फिर ऐसा लगता है कि क्या अलग होना था, साथ ही रह गए होते तो अच्छा। नो, आटा नहीं खाएंगे लेकिन अलग ही रहेंगे। नहीं नहीं, मैं मजाक कर रहा हूँ। मजाक तो हम पे हो रहा है यार। बेसिकली द होल पॉइंट ऑफ सुशांत रोमिंग अराउंड इन अ सुपरमार्केट वाज टू टेल हिज ऑडियंस हाउ प्राइसेस हैव इंक्रीज्ड इन द US एंड हाउ इंडियंस हैव इट सो मच बेटर इन इंडिया। हेल डियर लीडर। ये आम का डब्बा है और ये चुन्नू मुन्नू से प्यारे से लाल से आम दिख रहे हैं अपने यहाँ, जैसे बड़े और खूबसूरत आम तो नहीं है, लेकिन फिर भी एक डब्बा $12 के आसपास का है। ब्लैक बोर्ड सिन्हा, तुम US में जाके आम खरीद रहे हो, कभी अपने देश के आम आदमियों से भी बात करके देखो, कभी अपने देश की सब्जी मंडियों में टमाटर प्याज भी खरीदो, सब भाव समझ आ जाएगा तुम्हें। बेटा तुम्हारा चॉकलेट महंगा हुआ है, सस्ता हुआ है? आई डोंट नो। यू डोंट नो? हाँ, पापा बिल भर रहे हैं तो इसको क्या पता है, इसको तो बस बताना है कि ले लो। I'm just dying of second-hand embarrassment now. By now, you all get the point, right? India में तुम सब कितने lucky हो? US जैसी महंगाई नहीं है, तुमको free धनिया मिलता है, free गोलगप्पा मिलता है, सब्जी इतनी सस्ती है। Celebrate and all hail dear leader. और as times now and Republic have started calling him, all hail dear boss. तो अपनी राजकीय यात्रा पर अमेरिका में बॉस पहुंच चुके हैं, यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अमेरिका में भी मोदी ही बॉस। बॉस की US डायरी सामने आई तो उसमें दिलचस्प तस्वीरें भी सामने आई हैं। बॉस को देख बाइडेन बोले, आ गए मोदी, छा गए मोदी। अपनी विदेश यात्रा के दूसरे चरण में वॉशिंगटन DC पहुंच चुके हैं बॉस, और ऐसे में उनके लिए स्टेट डिनर का आयोजन किया गया। अमेरिका में बॉस मोदी, चीन को लगी मिर्ची। प्रधानमंत्री मोदी जब अमेरिका की जमीन पर लैंड करेंगे तो वहाँ वो एक बॉस की तरह लैंड करेंगे। आज प्रधानमंत्री मोदी वहाँ एक बॉस की तरह जा रहे हैं। आप देखिएगा उनकी जो बॉडी लैंग्वेज आपको दिखाई देगी वो एक बॉस जैसी बॉडी लैंग्वेज दिखाई देगी। अमेरिका यात्रा पर मोदी द बॉस। टू ऑफ द मोस्ट वॉच्ड हिंदी न्यूज चैनल्स इन इंडिया हैव स्टार्टेड कॉलिंग एन इलेक्टेड
प्राइम मिनिस्टर बॉस एंड इट्स कम्प्लीटली नॉर्मल. चलो एटलीस्ट देव अग्रीड बिफोर 2024 कि बॉस कौन है, असली बॉस कौन है. वैसे सुशांत, डियर लीडर की तारीफ तो ठीक है, दैट्स एक्सपेक्टेड आउट ऑफ यू, बट व्हाई वर यू शिटिंग ऑन द यूएस व्हाइल यू आर ट्रैवलिंग इन द यूएस? यही सिखाया मोदी जी ने तुम्हें? यही संस्कार है तुम्हारे? अमेरिका किसी से दोस्ती ऐसे ही नहीं करता, बड़ा मतलबी देश है मैं तो मानता हूँ. इतनी बेइज्जती कर रहा है अमेरिका की, सारी डील कैंसिल कराएगा ये. रोड के दूसरी तरफ आपको एक लाइन नजर आएगी जहाँ पर गरीब लोग अमेरिका के लाइन लगाकर खड़े हैं, जिसमें छोटे छोटे बच्चे, बुजुर्ग, महिलाएं सब शामिल हैं, जो कि इंतजार कर रहे हैं कि वहां एक आदमी जो खड़ा है वो उनको खाना खिलाएगा. ये अमेरिका की गरीबी जो दिखाई नहीं जाती कई बार, वो आपको देखनी चाहिए भाई कि हम गरीब नहीं है अकेले, दुनिया का ये हाल. और हम तो आज की डेट में बेहतर स्थिति में, वहां तो जिनके पास अपना घर है उनके पास भी खाने को नहीं, वो लाइन में लगे हुए हैं. अच्छे अच्छे घरों की महिलाएं देखा, बच्चे लेकर लाइन में लगी हुई थी कि कोई खाना दे दे. अमेरिका गरीब हो चुका है, अमेरिका में कर्जा बढ़ गया है, अमेरिका में लोगों के जो बैंक में पैसे थे वो डूब गए हैं, और भारत जो है वो बेहतर अर्थव्यवस्था के तौर पर चमक रहा है. लेकिन अमेरिका में ये जो जगह चमचमा रही है वो चमचमाहट अर्थव्यवस्था में, इकोनॉमी में नहीं है, और इसीलिए महंगाई यहाँ पर बहुत है, बैंक्स बंद हो रहे हैं, यहाँ पर लोगों की नौकरियां जा रही हैं. दे शुड ऑल जस्ट इमिग्रेट टू इंडिया. यहाँ पे नौकरी ही नौकरी है. फॉर समवन हु गेट्स वेरी पिस्ड व्हेन द अमेरिकन और वेस्टर्न प्रेस क्रिटिसाइजेस इंडिया, ब्लैकबोर्ड सिन्हा कुडंट जस्ट स्टॉप टॉकिंग अबाउट हाउ टेरिबल थिंग्स आर इन द यूएस. मे बी ही फेल्ट सेफ इन द नॉलेज दैट द रोबस्ट फ्री एक्सप्रेशन लॉज इन द यूएस विल इंश्योर दैट ही रिमेन्स सेफ इन द यूएस इवन वेल क्रिटिसाइजिंग द यूएस, द कंट्री और द यूएस गवर्नमेंट. नो वन विल मॉब हिम और रेड हिम और सर्वे हिम और जेल हिम अंडर एनएसए. है ना सुशांत जी? Just some highly inflated food for thought for you. अभी खत्म नहीं हुआ, सुशांत का और ज्ञान देना बचा है. यहाँ पर ये बाइबल रखी हुई मिली इस ड्रॉअर के अंदर मुझे. अब मुझे ये चीज शॉकिंग इसलिए लगी कि हिंदुस्तान के किसी भी होटल में आप चले जाएंगे, कहीं भी चले जाएंगे, आपको कभी किसी होटल के अंदर, 80 करोड़ हिंदुओं की आबादी वाले हिंदुस्तान के किसी होटल के अंदर कहीं पर गीता रखी हुई मिलती है क्या? लेकिन मेरा प्रश्न ये है कि हिंदुस्तान में क्या ये होता तो हिंदुस्तान को सेक्युलर रहने दिया जाता? अगर वहां पर गीता मिल जाए, बाइबल मिल जाए, कुरान मिल जाए, तो अब भी सेक्युलरिज्म बचा रहता? ओके, आई जस्ट थिंक नाउ दैट वी नीड जेनिस पेइंग टू मच फॉर सुशांत अमेरिका डिस्कवरी. व्हाई आर देयर बाइबल्स इन होटल्स इन द यूएस? You can read plenty of articles on it. In short, it's an old tradition started by evangelists. And now many hotels have actually stopped carrying forward this tradition. Many hotels are refusing to keep the Bibles. Interestingly, the hotels who are refusing to keep the Bibles aren't being put in jail for hurting religious sentiments, nor are mobs attacking their establishment. I guess that means something. A Twitter user had the perfect response to Sushant. You are watching the house in front of Sushant. This is all English house. Right in front of it. हनुमान मंदिर है, देखिए करीब, मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ, देखिए, इसी को सेक्युलर बोलते हैं. ये सारे अंग्रेजों के घर हैं आसपास, सारे घर हैं, यहाँ पे अपना झंडा भी लहरा रहा है अपने धर्म का. चलो भाई, नो मोर सुशांत, लेट्स जस्ट मूव ऑन. अर्णब क्या कर रहे हैं? फील द एक्साइटमेंट मानस, फील द एक्साइटमेंट, फील द एक्साइटमेंट. ओके, फीलिंग इट. Prime Minister Narendra Modi's visit is the third state visit hosted by the Biden administration. Previously, they hosted French President Emmanuel Macron and South Korean President Yoon Suk-yeol. Over the next few days, we expect deliverables in global health cooperation and defense cooperation. That's the most important aspect. Now, diplomacy dictates the need for calm and composed discussions and negotiations. Like I said before, much of this visit is about defense cooperation between the two countries. This includes an agreement between General Electric and Hindustan Aeronautics Limited for the co-development and co-production of GE-414 jet engines in India. Also, we expect the sale of 31 armed Predator MQ-9 Reaper drones to India at a price of about $3 billion. These are crucial deals for both countries. The job of the media during such visits is to highlight nuances that are often drowned out in the noise of PR that both governments would like to push in an election year. You guys are supposed to be reading between the lines, not become part of the PR bandwagon. Screw that. That's what Republic said. दो सुपर पावर से भारत की मजबूत दोस्ती ने पाकिस्तान और चीन की टेंशन बढ़ा दी है. देखिए जरा, दोनों देखिए, दूरबीन लेकर खड़े, डील पर नजर है दोनों की. शाबाश शरीफ
और शी जिनपिंग। ये आप देख रहे हैं, ये ऊपर से आया जेट का इंजन आप देख रहे हैं। ये जो इंजन है ये बनेगा भारत में, और ये शहबाज शरीफ और जिनपिंग ये तस्वीर देख नहीं पा रहे हैं। इस विमान के बारे में बताऊं, इसके एक तरफ हिंदी में भारत लिखा हुआ है और दूसरी तरफ अंग्रेजी में इंडिया लिखा गया है। वाह, क्या इन्फॉर्मेशन है। एयर इंडिया वन में प्रेस ब्रीफिंग रूम भी मौजूद है। Having a press briefing room in Air India One is like having reporters in Republic. No use. Because we don't really like press briefings and we don't give press conferences. ये दौरा बहुत अहम है, तो इसलिए खाने पीने का भी बेहद ख्याल रखा जा रहा है। मेन्यू में शाकाहारी खाना शामिल किया गया क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शाकाहारी हैं। दुनिया देखेगी कि भारत अब पहले वाला भारत नहीं रहा, अब भारत प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में बदल चुका है। अब वो विश्व गुरु और सुपर पावर बनने की राह पर। हर दिन हमें बताया जाता है कि भारत अब पहले वाला भारत नहीं है। इनफैक्ट एवरी नाइट ऑन न्यूज वी आर टर्निंग इनटू अ न्यू भारत, ऑल नाइट एवरी नाइट। सिंस टाइम्स नाउ नव भारत हैड सुशांत, रिपब्लिक भारत अनलीश्ड दिस गाय ऑन अस। लोग कहते हैं व्हेनेवर प्राइम मिनिस्टर मोदी जब भी यूएस आते हैं तो मॉडिफाई कर देते हैं। मैं कहता हूं मॉडिफाई नहीं, वो मॉडिफाई कर देते हैं और आपके सामने। वाह, क्या पन मारा है। ऐश्वर्या को ग्राउंड पे रिपोर्ट करते हुए देख हमें पता चल गया कि ऐश्वर्या क्यों कभी स्टूडियो से बाहर नहीं निकलते, कभी स्टूडियो से बाहर निकलना भी नहीं चाहिए। यहाँ पे हम क्वींस एरिया में हैं और इस रेस्टोरेंट में एक मोदी थाली इंट्रोड्यूस हो रही है। ये देख के मुझे गौरव की ताइवान ट्रिप याद आ गई। रिमेम्बर दिस इंडियन रेस्टोरेंट इन ताइपे ताइवान। हाउ मेनी इंडियंस इन वर्क इन योर रेस्टोरेंट एंड हाउ मेनी फॉरेनर्स, यू नो हाउ मेनी पीपल वर्क हियर एंड इफ यू नीड मोर पीपल आर दे कमिंग इन। मूव ओवर गौरव सावंत, वी हैव अ न्यू रेस्टोरेंट रिपोर्टर इन टाउन। मोदी थाली, जी हाँ, लेट्स टेक यू इन। म्यूजिक तो ऐसे लगाया है जैसे कोई बड़ा एक्सपोजे करने जा रहा है। थाली खाने जा रहे हो भाई यार, व्हाट्स दैट म्यूजिक फॉर। रेस्टोरेंट में बैठे कुछ लोग मोदी थाली का लुत्फ उठा रहे थे तो वहीं कुछ लोग अपनी बारी का इंतजार कर रहे थे। सच में कुछ लोग खा रहे थे और कुछ लोग इंतजार भी कर रहे थे रेस्टोरेंट में। ये कैसा अजब रेस्टोरेंट है। थेपले का साथ बहुत अच्छा रहेगा। मेथी का थेपला है। ये मेथी का थेपला है और इसके साथ ये चलता है। और अगर बाद में थोड़ा कैलोरीज कम पड़ जाए थेपला में। I really can't concentrate on the thali with the tickers on top. In all of this excitement over Modi thali, dhaniya, golgappa, chote chote chunni munu aam, these reporters on ground obviously missed some stuff happening in the US during Modi's visit. Some minor protests here and there, some minor front page ads, some minor statements. Take a look at what you wouldn't have seen on your TV channels. If the president meets with Prime Minister Modi, then the protection of the Muslim minority in a majority Hindu India, that's something worth mentioning. Because, and by the way, if I had a conversation with Prime Minister Modi, who I know well, part of my argument would be that if you do not protect the rights of ethnic minorities in India, then there is a strong possibility India at some point starts pulling apart. Look, India's diplomatic ties with the US are at a very important junction now, especially with our worsening relationship with China, Russia's worsening relationship with the West, and our rather steady relationship with Russia. It's a complicated time geopolitically speaking. Ideally, we'd like our anchors to give us such details, read the fine print on what this meeting truly means for the two nations. Instead, we have anchors behaving like dim-witted cheerleaders. We're recording this show on Thursday, और अभी पूरी पिक्चर खत्म भी नहीं हुई यार। आज रात जाने क्या क्या देखना पड़ेगा। One day later. मुझे लग रहा है आपकी जैकेट थोड़ी सी छोटी हो रही है क्योंकि सीना आपका चौड़ा हो रहा है। जो बाइडन के घर में खड़े होकर लोग मोदी मोदी के नारे लगा रहे हैं। सच्ची घर में घुस के मोदी मोदी। मसालेदार बाजरा है खाने में, अब से कुछ वक्त में डिनर शुरू होगा। मकई के दाने की सलाद भी इसमें है, स्पेशल मशरूम भी बना हुआ है, सब वेजिटेरियन है। मोटे अनाज का केक भी इसमें शामिल है, नींबू दिल दही सॉस है इसमें, और कुरकुरा बाजरा केक। हर एक शख्स वहाँ मौजूद था, वो ऑटोग्राफ लेने के लिए आतुर था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहाँ गेस्ट थे, लेकिन ऐसा लगा कि अकेले उन्होंने पूरी महफिल लूट ली थी। यहाँ पर ऑटोग्राफ देते हुए प्राइम मिनिस्टर इंडिया के नरेंद्र मोदी दिखाई दे रहे हैं। भाषण के बाद कई सेनेटर्स ने प्रधानमंत्री मोदी से उनका ऑटोग्राफ लिया। जो स्पीकर हैं अमेरिकी संसद के मैकेथी, उन्होंने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से ऑटोग्राफ लिया है। अरे अरे सुशांत, अपने व्यूअर्स को पूरी कहानी तो बता दो। मोदी जी आखिर साइन क्या कर रहे हैं? He's signing a printed copy of his speech or remarks.
सबके पास उनकी स्पीच की एक कॉपी है और वो मोदी जी से इस कॉपी पे साइन करा रहे हैं। दिस इज अ वेरी यूजुअल थिंग टू डू। एक महीने पहले साउथ कोरियन प्रेसिडेंट ने भी ये किया। और ये क्या, मनमोहन सिंह ने भी ऑटोग्राफ दी थी। और बात रही यूएस विजिट की, तो इंडियन पीएम्स फ्रॉम नेहरू टू मोदी हैव एक्चुअली हैड इट प्रिटी गुड राइट फ्रॉम द बिगिनिंग। That's all the nuisance we have for you this week. We'll be back next week. Until then, stay mad. That's the only way.